हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज की इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि आप अपने इंस्टाग्राम पर जो रील्स डाउनलोड करते हैं उसमें आवाज़ नहीं आती है, तो अब आप वॉइस वाली रील्स डाउनलोड कैसे करें कि आवाज़ आए। देखिए, मैं अभी वॉइस को म्यूट किया हूँ क्योंकि कॉपीराइट का इशू रहता है ना, इसलिए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर 3 डॉट पे क्लिक करना है एंड हम रील्स डाउनलोड करने की न्यू ट्रिक बताते हैं बिना कोई ऐप के। तो आपको क्या करना है, कॉपी लिंक पे क्लिक करना है, जो रील्स आपको डाउनलोड करनी है या फिर जो भी स्टोरी आपको डाउनलोड करनी है, ठीक है, उसको आप लिंक कॉपी कर लेना है एंड यहाँ से बैक जाना है। आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है instafinista.com, ठीक है। इतना सर्च करने के बाद यहाँ पर एक पेज ओपन होके आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो लिंक आपने वहाँ से कॉपी किया था वो पेस्ट कर देना है एंड सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद वो लिंक आपकी यहाँ पर आ जाएगी। तो आपको क्या करना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है एंड यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। थोड़ा वेट करना पड़ेगा। इस प्रकार से आप अपनी स्टोरी की लिंक कॉपी करके उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम देखिए आपको बता देते हैं कि आपको मतलब वॉइस आई है या फिर नहीं आई है। तो चलिए देखते हैं वॉइस आई है या नहीं आई। देखिए, वीडियो आ गई है तो इसमें वॉइस आई है, देखो। तो इस प्रकार से आप अपनी वॉइस वाली वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, रील्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते गए जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय।